Hello everyone and welcome back to our daily current affairs videos. I hope you all had a wonderful and an amazing Holi. And to add to your Holi colors, RBI has today released its notification for its exam. So please gear up and start studying for your exam. If you're writing test series, then spend a good amount of time in analysis. Revise whatever you have done daily and all the very best. So chaliye start karte hain aaj ke current affairs ke videos se, right? So first question, how much investment has Japan committed to India for a period of 5 years? So chaliye pehle isko jaldi se answer kar dijiye. The options are 2 trillion yen, 5 trillion yen, 3 trillion yen, 1 trillion yen and 4 trillion yen. So the correct answer here is 5 trillion yen for a period of 5 years. Okay. So moving on to the next slide, we have India or Japan ke diplomatic relations in the year 1952, India Japan established their diplomatic ties, and in the year 2022, ये इसका 70th year of diplomatic relation है, and Japan has committed an investment of up to 5 trillion yen. 5 trillion yen का investment जो है वो Japan ने India को commit किया है for a period of 5 years. Alright, so obviously, एक नया logo भी आया है for India and Japan to celebrate the 70 years of diplomatic ties. And the logo contains the Indian peacock, which is the national bird of India, and the green peahen of Japan, which is obviously the national bird of Japan. Alright. So, amount कितने equivalent का है? It is equivalent to rupees 3,20,000 crore. Right? This is an investment commitment. It is not a loan. So please note down, it is a 3,20,000 crore rupees of worth of investment. Okay. Now important thing here to note is ki 6 agreements signed kiye gaye hain. Unme se clean energy partnership bahut hi relevance play karta hai aaj ke time pe. Okay. And Japan, India ko soft loans bhi extend kar raha hai in the fields of infrastructure development since the year of 2007. 2007 से लेके 2022 तक एटलीस्ट 1,50,000 crores of soft loan has been extended by Japan to India. Alright. Another important soft loan is high speed rail जो है अहमदाबाद और मुंबई के बीच में, उसका भी 88,000 crores का soft loan जो है वो Japan ने इंडिया को extend किया है. Right, so basically soft loans होते क्या हैं? Just for the exam point of view, maybe आपसे phase one में ना आए, but phase two में soft loans का significance पूछ ले for the Indian economy, how do they work? So basically soft loans बहुत ही ज़्यादा long term loans होते हैं, जिसका repayment period 30 to 50 years का होता है, and they have to be repaid at the rate of 0.1 to 1.4% तक की interest rate के लिए ये इसका पेमेंट होता है, राइट? एंड इसके बाद भी इसको 15 साल का ग्रेस पीरियड भी मिलता है. तो दीज सॉफ्ट लोन्स आर एप्ट फॉर लॉन्ग टर्म एंड हाई क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स, जिससे इंडिया को बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, इन टर्म्स ऑफ मेक इन इंडिया एंड मैन्युफैक्चरिंग, इन टर्म्स ऑफ ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी. So Japan has been a long and a traditional trade partner of India, and in this 70th year of diplomatic ties, ek naya level aaya hai with the heavy investment in infrastructure. All right. So moving on to the next question, we have who chairs the advisory board of National Security Act of 1980. तो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट 1980 के एडवाइजरी बोर्ड को चेयर कौन करते हैं? प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन. यू हैव ऑप्शंस, जस्टिस योगेश खन्ना, जस्टिस चंद्रधरी सिंह, जस्टिस सुधा पारिकर, जस्टिस आरुषि मंडल एंड जस्टिस रजनीश भटनागर. सो ऑब्वियसली यू नो दैट एनएसए की कोई भी एडवाइजरी बोर्ड अगर कॉन्स्टिट्यूट होती है, देन द क्वालिफाइड पर्सन टू चेयर सच एन एडवाइजरी बोर्ड वुड ऑब्वियसली बी अ जस्टिस और अ चीफ जस्टिस ऑफ अ हाई कोर्ट. ऑलराइट, सो इसका करेक्ट आंसर इज जस्टिस योगेश खन्ना. ही इज द चेयरमैन ऑफ द एडवाइजरी बोर्ड. द एडवाइजरी बोर्ड इज बीन कॉन्स्टिट्यूटेड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स. व्हाई? बिकॉज एनएसए ऑब्वियसली कम्स अंडर द डोमेन ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, राइट? और ये सेक्शन 9 के अंतर्गत कॉन्स्टिट्यूट हुआ है, जिसका इम्प्लीकेशन ये है. सेक्शन 9 क्या कहता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और द स्टेट गवर्नमेंट
दोनों में से कोई भी एडवाइजरी बोर्ड को कॉन्स्टिट्यूट कर सकता है टू एनालाइज द प्रोविजंस ऑफ नेशनल सिक्योरिटी एक्ट. ऑलराइट, उसके प्रोविजंस में क्या क्या अपग्रेडेशंस हैं, क्या क्या इम्प्रूवमेंट्स हैं, ऑल दिस कैन बी सेटल्ड विद. ऑलराइट, सो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट का मेन प्रोविजन क्या है? इट अलाउज डिटेंशन ऑफ अ पर्सन फॉर अप टू अ ईयर विदाउट एनी चार्ज. राइट, द पर्सन कैन बी डिटेन्ड फॉर अ पीरियड ऑफ 10 days विदाउट बींग टोल्ड ऑन वॉट ग्राउंड्स ही और शी हैज बीन अरेस्टेड. ओके, तो इसका इम्पॉर्टेंस क्या है? सबसे पहली बात, हमारे जो फंडामेंटल राइट्स में आर्टिकल 22 है, दैट डील्स विद डिटेंशन. राइट, सो आर्टिकल 22(1) एंड आर्टिकल 22 सबसेक्शन 2 स्टेट्स दैट इफ अ पर्सन इज अरेस्टेड, 24 घंटे के अंदर अंदर उसको मैजिस्ट्रेट प्रोवाइड होना चाहिए, उसका ट्रायल होना चाहिए, एंड एटलीस्ट द पर्सन शुड बी इन्फॉर्म्ड ऑफ द ग्राउंड्स ऑफ अरेस्ट. राइट, इसका एक रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन या फिर एक तीसरा आर्टिकल है, आर्टिकल 22 सबसेक्शन 3. ऑलराइट, अकॉर्डिंग टू एज पर द प्रोविजंस ऑफ दिस आर्टिकल, आर्टिकल 22 सबसेक्शन 3, द थिंग इज यहाँ पे प्रिवेंटिव डिटेंशन का क्लॉज आ जाता है, जिसके अंतर्गत हम किसी भी इंसान को डिटेन कर सकते हैं विदाउट इन्फॉर्मिंग देम ऑफ द ग्राउंड्स ऑफ अरेस्ट. ऑलराइट, सो इस एक्ट को लेके बहुत कंट्रोवर्सी होती है हमारी कंट्री में रिगार्डिंग द पॉलिटिकल मिसयूज ऑफ दिस एक्ट, वेदर हाउ जस्टिफाइड दिस एक्ट इज, क्योंकि इस एक्ट का जो बेसिस है, जो इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, दैट गोज डाउन टू द ब्रिटिश एरा, जब ब्रिटिश ने सबसे पहले 1915 वर्ल्ड वॉर 1 के दौरान एक डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट बनाया था. राइट, उसको रिफाइन किया गया राउलेट एक्ट में. Right, and this was also providing for detaining a person without trial. All right, so aapke, and then Government of India Act mein bhi isko aur zyada substantiate kar diya gaya. Government of India Act of 1935, which you all read about it in your modern history books. All right, so ये जो इस यहाँ से प्रोविजन उठा के 1980 इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट ने नेशनल सिक्योरिटी एक्ट को लेजिस्लेट किया. ऑलराइट, एंड तब से लेके आज तक इसके ऊपर बहुत सारी कॉन्ट्रोवर्सीज हो रही है, वेदर हाउ टू व्हाट एक्सटेंट इट इज रीजनेबल एंड लेजिटिमेट. ऑलराइट, सो इस एडवाइजरी बोर्ड ने ये सजेस्ट किया है कि अगर कोई प्रिवेंटिव डिटेंशन के अंदर डिटेन होता है, देन द पर्सन देन द ट्रायल विल एंड द ट्रायल द रिपोर्ट एंड द एविडेंसेस शुड बी सबमिटेड विद इन 7 weeks. ओके, तो यहाँ पे टाइम लिमिट एस्टेब्लिश कर दी है टू यू नो rectify the drawbacks of the act. All right, the government can extend the detention or acquit the person on the basis of this report, jo ki 7 weeks ke andar andar submit karni hi karni hai. Right, now as per the laws, the highest number of people detained under NSA have been from the state of Madhya Pradesh, followed by the state of Uttar Pradesh. All right, moving on to the next slide, we have which has become the first state assembly in the entire country to implement national e-vidhan application. Okay, jaldi se isko answer kar dijiye. You have Manipur, Nagaland, Tripura, Odisha and Rajasthan. So the correct answer here is Nagaland. National e-vidhan application, as the name suggests, e-vidhan, which means E-assembly. जब कोविड के दौरान आप सबका एजुकेशन ऑनलाइन हो सकता है, द कंट्री इज मूविंग टुवर्ड्स डिजिटल ट्रांजैक्शन, देन व्हाई शुड स्टेट असेंबलीज लैग बिहाइंड. राइट, स्टेट असेंबलीज शुड ऑल्सो डिजिटाइज देमसेल्फ. सो दैट इज दिस इज द प्रोग्राम, और इसको डिजिटल इंडिया प्रोग्राम के अंदर लॉन्च किया गया था. ऑलराइट, एंड द मिनिस्ट्री दैट हैज लॉन्च्ड दिस प्रोग्राम इज द मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स, बट इसका टेक्निकल सपोर्ट एंड असिस्टेंट प्रोवाइड करता है मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी. ओके, तो ये एक मिशन मोड प्रोजेक्ट है. राइट, मिशन मोड प्रोजेक्ट मीन्स इसका एक टाइम लिमिट है, जो कि एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के अंदर आ जाता है. सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम से मतलब इसका ये है कि नॉर्मल जो बाकी इंपॉर्टेंट स्टेट्स हैं, जो 60% इसका फंडिंग सेंटर की तरफ से होगा 3 साल तक, एंड 3 साल के बाद जो 40% रिमेनिंग फंडिंग है वो स्टेट गवर्नमेंट को देना पड़ेगा. बट नॉर्थ ईस्ट एंड हिली रीजन वाले जो स्टेट्स हैं, उनके लिए सेम स्कीम है 90:10 ratio.
विच मीन्स 90% फंडिंग सेंट्रल गवर्नमेंट पहले 3 साल तक देगी एंड फ्रॉम देयर ऑनवर्ड्स द रिमेनिंग 10% ऑफ द फंडिंग शैल बी प्रोवाइडेड बाय द रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट. ओके, नाउ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट हियर इज कि सबसे पहली डिजिटल असेंबली आई थी इन द स्टेट ऑफ हिमाचल प्रदेश विच वॉज योर पालमपुर असेंबली. ऑलराइट, तो ये वन नेशन वन एप्लीकेशन इसका मोटो है. मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स इन कोलैबोरेशन विद मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, 18 स्टेट ने इसका MOU साइन कर लिया है बट इम्प्लीमेंट सिर्फ और सिर्फ 2 ही स्टेट्स ने किया है. ऑलराइट, अनदर इम्पॉर्टेंट फैक्ट ओवर हियर, अ फैक्टॉइड ओवर हियर इज कि मेघदूत एक इंडिजिनस क्लाउड कंप्यूटिंग ऐप है जिसको नेशनल ई विधान एप्लीकेशन के इम्प्लीमेंटेशन में यूज किया जाएगा. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट, अ वेरी इंपॉर्टेंट वन लाइनर फैक्ट दैट कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम. ऑलराइट, सो यू हैव योर करंट अफेयर्स विद अ नाइस बैकग्राउंड म्यूजिक. नाउ इफ यू हैव बीन फॉलोइंग योर करंट अफेयर्स सिंसियरली एंड रेगुलरली, यू ऑल नो दैट सूरज कुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट्स मेला कौन सा स्टेट ऑर्गेनाइज करता है. ये ऑलमोस्ट हर साल करंट अफेयर्स में ये न्यूज आइटम आता है एंड दिस इज अ वेरी वेरी इजी क्वेश्चन. आई एक्सपेक्ट यू ऑल टू आंसर दिस करेक्टली. सो द करेक्ट आंसर हियर इज हरियाणा. ओके, द स्टेट ऑफ हरियाणा एवरी ईयर ऑर्गेनाइजेस सूरज कुंड क्राफ्ट्स मेला विच इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट क्राफ्ट्स मेला, है ना. तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट क्राफ्ट मेला है जिसमें हैंडीक्राफ्ट्स एंड क्राफ्ट्समैन अपना ट्रेडिशन एंड कल्चर को एक ग्लोबल पर्सपेक्टिव से शोकेस करते हैं. राइट, मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पीपल विजिट दिस वेरी लार्ज एंड इम्पॉर्टेंट क्राफ्ट्स मेला एवरी ईयर. ऑलराइट, तो हरियाणा के गवर्नर बंदारू दत्तात्रेया एंड चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स फॉर द एग्जाम, हैव इनॉग्रेटेड 35th सूरज कुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट्स मेला. ओके, ये मेला सबसे पहले ऑर्गेनाइज हुआ था सन 1987 में. ऑलराइट, एंड इसका थीम स्टेट फॉर 2022 इज जम्मू एंड कश्मीर एंड इसकी पार्टनर कंट्री फॉर 2022 इज उज़्बेकिस्तान. राइट, नाउ यू माइट फाइंड इट अ लिटिल ऑड बिकॉज इट इज अ स्मॉल सेंट्रल एशियन कंट्री, बट इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू नो फॉर योर जनरल नॉलेज कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज और इंडियन बॉलीवुड इंडस्ट्री में बहुत ही पुराने स्ट्रॉन्ग एंड लॉन्ग एस्टैब्लिश्ड कल्चरल टाइज हैं. राइट, सो इट इज़ अ वेरी फन फैक्ट, यू शुड नो अबाउट इट, लर्न अबाउट इट वेन एवर यू हैव द टाइम. तो उज़्बेकिस्तान इसका पार्टनर कंट्री है फॉर द ईयर 2022. ओके, सो विच IIT has National Mineral Development Corporation signed an MOU with for drone-based mineral exploration. Right? Mineral exploration, आप सब जानते हो क्या होता है, to explore areas for the potential of minerals. All right? तो कौन सा IIT ने ये National Mineral Development Corporation के साथ ये MOU साइन किया है? The correct answer here is IIT Kharagpur. All right? So NDMC, हमारी कंट्री का लार्जेस्ट आयरन ओर प्रोड्यूसर है. ऑलराइट, एंड इसने IIT खड़गपुर के साथ एक मिनरल एक्सप्लोरेशन, ड्रोन बेस्ड मिनरल एक्सप्लोरेशन का MOU साइन किया है. तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है, व्हाई ड्रोन बेस्ड मिनरल एक्सप्लोरेशन इज एन एक्सटेंसिव प्रोजेक्ट. राइट, मिनरल एक्सप्लोरेशन के लिए यू हैव टू क्लियर फॉरेस्ट, यू हैव टू रिहैबिटेट द ट्राइब्स हु आर लिविंग इन दैट फॉरेस्ट रीजन. राइट, इसके लिए एक ऑर्गेनाइजेशन भी इस्टेब्लिश करी गई है, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन, डिस्ट्रिक्ट मिनरल ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट का ही एक यूनिट है. जितने भी डिफॉरेस्टेड एरियाज हैं फॉर द पर्पज ऑफ मिनरल एक्सप्लोरेशन, उनके मेंटेनेंस के लिए इसको it works for its maintenance. All right, so the main fact is that it is the drone based geophysical surveys iske conduct karaye jayenge jisme hyperspectral studies ho jayenge. So what do you understand by the term hyperspectral? Hyperspectral ek imaging technique hai. Right,
राइट, बेसिकली हाइपरस्पेक्ट्रल सैटेलाइट्स होती हैं अर्थ को स्टडी करने के लिए. ये हाई रेजोल्यूशन इमेजिंग टेक्निक है जिसमें 100% श्योरिटी के साथ हमारा मिनरल एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज आगे बढ़ सकता है विदाउट एनी वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज. तो दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट. कौन से मिनरल्स एक्सप्लोर करे जाएंगे? डायमंड हो गया, बीच स्टैंड हो गए, मैग्नेसाइट हो गया, टंगस्टन है, जितने भी रेयर अर्थ मेटल्स जो कि छत्तीसगढ़ के बेलोडा एंड बेलमुडी ब्लॉक में पाए जाते हैं. यू ऑल मस्ट बी अवेयर अबाउट द सिंघभूम वैली, राइट? सिंघभूम वैली में सबसे ज्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं हमारी कंट्री में. इट इज अ वेरी वेरी एंशंट लैंड फॉर्म, राइट? वेरी रिच विद मिनरल्स, छत्तीसगढ़, ओडिशा बेल्ट, राइट, इवन सम पार्ट्स ऑफ मध्य प्रदेश. तो मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़ में बेलोदा एंड बेलमुंडी ब्लॉक में डायमंड, टंगस्टन, ऐसे अलग अलग तरह के मिनरल्स को ड्रोन से एक्सप्लोर किया जाएगा. और राइट, तो दिस विल ऑल्सो गो इन द सेंट्रल डेटा बेस बाय द वे, विच विल ऑल्सो अट्रैक्ट प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स, विच विल एनकरेज प्राइवेट इंडस्ट्रीज टू कम इन आर कंट्रीज एंड एक्सप्लॉइट द पोटेंशियल एरियाज जहाँ पे मिनरल्स पाए जाते हैं. ओके, कौन से पीएसयू ने एक एमओयू साइन किया है विद एकर ग्रुप ऑफ नॉर्वे एंड वान मोटो टू एक्सप्लोर द अपॉर्चुनिटीज इन द फील्ड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्पीड बोट्स? राइट, सो ये आज की न्यूज में आया था. पीएसयू, कौन से पीएसयू यानी कि पब्लिक सेक्टर यूनिट. नाउ यहाँ पे जब पीएसयू मेंशन है तो आपके लिए एलिमिनेशन इजी हो जाएगा. लार्सन एंड टूब्रो, राइट? इसमें आप अगर इफ यू नो द फुल फॉर्म्स ऑफ दीज ऑप्शंस यू शुड नो दैट विच इज द करेक्ट आंसर. ऑलराइट, सो प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन क्विकली. तो इसका करेक्ट आंसर है हिंदुस्तान शिपयार्ड्स लिमिटेड. ऑलराइट, हिंदुस्तान शिपयार्ड्स लिमिटेड ने एक एमओयू साइन किया है विद एकर ग्रुप ऑफ नॉर्वे, विद एन एकर ग्रुप ऑफ नॉर्वे एंड वान मोटो ग्रुप ऑफ केरला. ऑलराइट, तो एकर ग्रुप क्या है? एकर ग्रुप सेल्स फेरीज, लीजर बोट्स एंड प्रोफेशनल बोट्स. एंड केरला का वान मोटो ग्रुप इज कंसर्न विद द स्पेयर पार्ट्स, विद द पार्ट्स ऑफ दीज स्पीड बोट्स एंड समटाइम्स शिप्स. ऑलराइट, सो इसका सिग्निफिकेंस क्या है? ये तो आपने इसके टर्म्स एंड कंडीशंस जो कि पार्ट्स हैं इंपॉर्टेंट ये जान लिए. इट विल नॉट आस्क यू कि वैसे एकर डिजाइन क्या लीजर बोट्स या प्रोफेशनल बोट्स में डिजाइन में यू नो इट एक्सेल्स और वॉट, बट इट विल डेफिनेटली आस्क यू द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस एमओयू. तो इस एमओयू का सिग्निफिकेंस क्या है कि नेविगेशन में कम्युनिकेशन सप्लाईज में हेल्प करेगा. जो हमारे ऑफ शोर सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशंस हैं, ये सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशंस को और भी ज़्यादा स्पीड अप कर देगा. राइट, इट कैन ट्रैवल अप टू 75 knots. ऑलराइट, और ये बहुत इम्पॉर्टेंट एमओयू है अंडर द प्रोजेक्ट, अंडर द विजन ऑफ आत्मनिर्भर भारत. राइट, अनदर इम्पॉर्टेंट फैक्ट रिगार्डिंग नॉर्वे इज कि नॉर्वे का शिपिंग इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव है, स्पेशली स्पेशली द फिशरीज इंडस्ट्री. राइट, फिशरीज से रिलेटेड जितनी भी टेक्नोलॉजी है सबसे ज़्यादा एक्सेलेंट टेक्नोलॉजी नॉर्वे के पास है. नॉर्वे ही एक ऐसी कंट्री है जिसने इंडिया में सी बॉटम ट्रॉलिंग, सी फ्लोर पे जो ट्रॉलर्स यूज करते हैं टू इम्प्रूव द क्वांटिटी ऑफ कैच फॉर द फिशरमैन. सी फ्लोर ट्रॉलर्स इंडिया में सबसे पहले नॉर्वे ने ही इंट्रोड्यूस किए थे. राइट, सो इट इज एन इम्पॉर्टेंट फैक्ट. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड, व्हाट इज ग्रीन ट्राइंगल? ग्रीन ट्राइंगल क्या है, कहाँ पे है, एंड ये अभी रिसेंटली महात्मा गांधी जी के नाम पे इसको ऑनर किया गया है. सो द लोकेशन ऑफ ग्रीन ट्राइंगल इज इन मेडागास्कर. ऑलराइट, सो मेडागास्कर इज द करेक्ट आंसर. ऑब्वियसली लेट्स नो मोर अबाउट इट सिंस द नेम सजेस्ट ग्रीन ट्राइंगल, एंड आजकल सस्टेनेबल डेवलपमेंट इज ट्रेंडिंग अलॉट. सो ऑब्वियसली यू शुड फिगर आउट दैट ग्रीन ट्राइंगल इज रिलेटेड टू सस्टेनेबल डेवलपमेंट. महात्मा गांधी वॉज ऑब्वियसली ही वॉज एन एनवायरमेंटलिस्ट, ही वॉन्टेड डेवलपमेंट बट एट द सेम टाइम टू प्रोटेक्ट द एनवायरमेंट. राइट, सो ग्रीन ट्राइंगल इन मेडागास्कर हैज बीन नेम्ड आफ्टर सस्टेनेबल डेवलपमेंट. राइट, मेडागास्कर का कैपिटल अनंता नारीवो,
अनंता नारीवो, क्योंकि हाँ ये न्यूज में आया है, यू शुड नो द कैपिटल, यू शुड नो द करेंसी ऑफ मेडागास्कर, राइस राइट, विच इज मैगल से आरिया राइट, और वट एवर द नेम, यू शुड क्रॉस चेक इट वंस राइट. सो ये अभय कुमार, जो कि एक डिप्लोमैट है मेडागास्कर के, मेडागास्कर्स डिप्लोमैट अभय कुमार हैज इनॉग्रेटेड दिस ग्रीन ट्रायंगल. अभय कुमार अभी हम लोगों ने रिसेंटली न्यूज में पढ़ा था रिगार्डिंग हिज बुक पोएट बुक लॉन्ग पोएम नोन एज मॉनसून. ऑल राइट, ही इज अ वेरी रिनाउंड डिप्लोमैट, यू शुड रीड अबाउट हिम, यू शुड रीड अबाउट हिज बुक्स. अर्थ एंथम ऑल्सो अभय कुमार ने ही लिखा हुआ है, अभय कुमार जी ने लिखी हुई है, एंड इट वॉज रिसाइटेड इन वन ऑफ द यूएन रेजोल्यूशंस. ऑल राइट, नाउ हाउ मच स्टेक हैज आईसीआईसीआई बैंक बॉट इन नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड. सो नेशनल एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है, ऑब्वियसली इट इज एन आर्क राइट, जो कि बैड एसेट्स एंड स्ट्रेस एसेट्स को खरीदती है, टू मॉडिफाई करता है, एंड यू नो बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, टू टर्न लॉसेज इन टू गेंस और टू टेक लॉसेज टू अ ब्रेक इवन पॉइंट राइट. यू ऑल नो, यू ऑल आर अ स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स, यू ऑल शुड नो वट अ ब्रेक इवन पॉइंट इज. ऑल राइट, सो ये एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का मेन डोमेन है. 5% स्टेक आईसीआईसीआई बैंक ने बाय किया है. ऑल राइट, सो वर्थ रुपीज 137.5 करोर्स. ऑल राइट, पंजाब एंड सिंध बैंक ने एक सिमिलर अग्रीमेंट साइन किया है टू बाय 2% स्टेक इन NARCL वर्थ रुपीज 55 करोर. सो इट इज द केस ऑफ एन एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी इट सेल्फ बिकमिंग अ बैड बैंक. ऑल राइट, सो एसेट री, क्योंकि एक एसेट, जितनी भी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज होती हैं वो अपने आप को कंपनीज एक्ट में रजिस्टर करवाती हैं, एंड आफ्टर गेटिंग themselves रजिस्टर्ड अंडर द कंपनीज एक्ट, दे ऑल्सो रजिस्टर themselves एज एन आर्क अंडर RBI. राइट, सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड, वी हैव द बेस्ट MSME बैंक ऑफ द ईयर. प्राइवेट सेक्टर कैटेगरी में बेस्ट MSME बैंक किसको मिला है? राइट, एज पर एसोचैम. सो प्राइवेट सेक्टर कैटेगरी में बेस्ट MSME बैंक किसको मिला है? प्लीज आंसर द क्वेश्चन. Which is the correct answer? Here the correct answer is Karnataka Bank. All right. So Asocham एक बहुत important national traders group है जिसको 1920 में constitute किया था by Kolkata Traders Association. Right. ये तीन domains में deal करता है, profession में, trade में and enterprise में. इसका main objective क्या है? To reduce competitive barriers. Right. Reduce competitive barriers. Right, and move the economy towards more free and fair competition. All right, so bad bank of the year private category में Karnataka Bank को मिला है, public category में Punjab National Bank को, best MSME, sorry not bad bank but the best MSME bank of the year private category में Karnataka Bank को मिला है, public sector category में Punjab National Bank को मिला है, MSME of the year Privest Dent Pro Limited को गया है. Alright, these are all one liners, आप खुद ही देख सकते हो. Saga Lab Lab has bagged the award for the global business of the year. Right, most innovative company Pratishtha Industries Limited. Alright, women entrepreneur of the year को गया है Spice Health Private Limited and Fixed Derma India Private Limited. राइट, एक्सलेंट सर्विसेज ऑफ द ईयर गया है सत्या माइक्रो कैपिटल लिमिटेड. नाउ व्हाट इज द डील विद रिकग्नाइजिंग दीज MSMEs विद अवार्ड्स एंड रिकग्निशंस? मेन थिंग इज कि किसी भी इकोनॉमी में, स्पेशली इन एशिया, किसी भी इकोनॉमी में 90% ऑफ द सेक्टर इज MSME सेक्टर. राइट राइट, अकॉर्डिंग टू एन MSME सेंसस कंडक्टेड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ MSME, 57.9 मिलियन एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता है हमारी कंट्री में MSME सेक्टर. राइट, और अभी गवर्नमेंट MSME में मैन्युफैक्चरिंग को भी प्रमोट करने के लिए बहुत सारी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स भी लॉन्च कर रही है. सो प्लीज नोट डाउन दैट MSME इज वन ऑफ द लार्जेस्ट एम्प्लॉयर एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन टू द इकोनॉमी ऑफ आर नेशन. सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू रिकग्नाइज दैम, रिकग्नाइज द दीज अवार्ड्स एंड रिकग्निशन विल डू वॉट?
they will encourage the MSMEs to compete among one another, to become the industry to become more more competitive, right? So that is the main objective. Now, the last but the most important slide for today's 31st GD Builder Award for Scientific Research. Ye kisko gaya hai? This has gone to, please answer this quickly so that we can go on to the explanation. The correct answer here is Mr. Narayan Pradhan. 31st GD Builder Award has been given to Mr. Narayan Pradhan for his research in the field of material sciences. Right, material sciences basically iski physics and chemistry of semiconductors, right? Light emitting semiconductors. Let me write it down. Light emitting semiconductors jo hai, semiconductor nanocrystal, right? This is the main crux of his research for which he has been awarded the GD Builder Award, right? So GD Builder Award semiconductor research ki field ko Mr. Narayan Pradhan ko gaya hai, right? Semiconductors, you all know, semiconductors are basically devices that are found in all the electronic devices that we use today, all right? So basically ek non-conductor se leke ek insulator tak ये इलेक्ट्रिसिटी को कैसे पास ऑन करते हैं, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में दिस इज व्हाट सेमीकंडक्टर्स आर ऑल अबाउट. एंड इंडिया एज एन इकोनॉमी इज हाईली डिपेंडेंट ऑन द इंपोर्ट ऑफ सेमीकंडक्टर फ्रॉम अदर नेशंस, राइट? तो इस फील्ड में कोई भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, कोई भी कॉन्ट्रीब्यूशन क्या कहलाएगा, इट विल ऑब्वियसली एड अ लॉट ऑफ वर्थ टू द इंडियन इकोनॉमी, टू द सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री ऑफ इंडिया, ऑलराइट? So that is why this award has been given to Mr. Narayan Pradhan. All right, ये 31st GD Builder Award है. GD Builder Award obviously सबसे पहले 1991 में दिया गया था by KK Birla Foundation. You all must be knowing about KK Birla Foundation. ज़्यादातर ये हिंदी लिटरेचर, आर्ट एंड सोशल वर्क का प्रमोट करता है, बट 1991 में GD Birla साइंस अवार्ड भी इन्होंने लॉन्च किए थे. सो GD Birla Award basically is to honor. Obviously, a cash prize of rupees 5 lakh is being awarded here. You can all read it on the slide. GD Birla, you must know about Mr. Ghanshyam Das Birla, who was a renowned industrialist of in the pre-independence India. All right. 1942, jab quit India movement chal raha tha, then Ghanshyam Das Birla ji ne UCO Bank ko establish kiya tha. Alright, he is also one of the key establishers of Hindustan Motors. Alright, so this was it for today. Thank you so much for watching the current affairs video. See you in the next class. Take care and bye.